नमस्कार। हम अभी मौजूद हैं भौगाछी जाने वाली सड़क पे और आप कि आप पिछला वीडियो देखिएगा तो आपको ये सब नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि अब धीरे धीरे ये सब नज़र आ रहा है। और इधर भी दिखाता हूँ मैं आपको जूम करके, ये सब देखिए सारा चीज़ नज़र आ रहा होगा। और अभी भी जो पानी की जो प्रवाह है, यानी कि जो बाढ़ का जो प्रवाह है पानी का, वो भी तेज़ है। लेकिन फ़िलहाल अब धीरे धीरे जो है पानी धीरे धीरे कम होना शुरू हो गया है। ठीक है, तो ये गुड न्यूज़ है। तो आप लोग वीडियो शेयर कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और फॉलो कर लीजिएगा पेज को। ठीक है, तो मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। ठीक है, धन्यवाद।